हेलो एवरीवन। इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस कवर करेंगे, इतिहास के। और ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं, और पिछले भी कुछ एग्जाम्स में सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी दयाराम साहनी ने, दयाराम साहनी। अगला क्वेश्चन है, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वार त्याग दिया, वह कौन था? वह शासक कौन था? तो वह शासक था चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य। अगला क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध 1191, तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था 1191 में। और इस यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था? सेकेंड बैटल ऑफ तराइन हुआ था 1192 में, एक साल बाद ही हुआ था, 1192 में। तो क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध 1191 ईस्वी किसके मध्य लड़ा गया था? तो लड़ा गया था मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया, वो कौन था? बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया, तो इसका सही आंसर होगा मुर्शिद कुली खां, मुर्शिद कुली खान इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? विधवा पुनर्विवाह कानून बना 1856 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 1856 ईस्वी में। तो ये कौन लाए थे, ये कानून कौन बनाए थे? तो बनाए थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर उनको टाइटल मिला था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? ये अपनाई 1858 ईस्वी के बाद, 1857 में क्रांति हुआ था, और 1858 ईस्वी के बाद ये नीति है जो अपनाई थी, फूट डालो और शासन करो। अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला था? इंग्लैंड में गृह युद्ध चला था 7 वर्ष तक, इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 7 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? आर्य हैं जो भारत आए थे वो कहाँ से आए थे? तो आर्य आए थे भारत में केंद्रीय एशिया से, सेंट्रल एशिया से आए थे आर्य भारत में, इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? किस अवधि में महाभारत महाभारत और रामायण की रचना हुई थी? तो हुई थी आर्य अवधि में। और रामायण के रचनाकार कौन है? वाल्मीकि। और महाभारत के हैं व्यास, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। रामायण के वाल्मीकि और महाभारत के हैं व्यास। अगला क्वेश्चन, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? गुप्त समाज की स्थापना की थी चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त अलग है और चंद्रगुप्त मौर्य है जो वो अलग है, दोनों दो आदमी है। तो गुप्त समाज की स्थापना की थी चंद्रगुप्त। अगला क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी बैगम खान और हेमू के बीच में, बैगम खान और हेमू के बीच में। और पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी 1556 ईस्वी में, 1556 ईस्वी में हुई थी। और पानीपत का पहला लड़ाई, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था 1526 में, सेकेंड हुआ था 1556 में, और थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था 1761 ईस्वी में, 1761 ईस्वी में हुआ था थर्ड बैटल ऑफ पानीपत। तो ये आप तीनों याद रख लीजिए, ठीक है, 1526, 56 और 1761। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? मोहम्मद गौरी अफगानिस्तान का शासक था, और ये अफगानिस्तान से आया था, अफगानिस्तान इसका सही आंसर हो जाएगा। और अभी अफगानिस्तान का कैपिटल कहाँ है? तो अफगानिस्तान का कैपिटल है काबुल, काबुल। मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? मस्तानी थी वो किस शासक की प्रेयसी थी? तो इसका सही आंसर होगा बाजीराव पेशवा, बाजीराव मस्तानी, बाजीराव पेशवा। अगला क्वेश्चन है, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा खिलजी, खिलजी ने जीता था सबसे पहले। मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? तो अंग्रेज ने सबसे पहले अपने कारखाने स्थापित किया सूरत में, सूरत में किया। और ऑर्डर दिया था, परमिशन कौन दिया था? परमिशन दिया था जहांगीर ने, जहांगीर ने परमिशन दिया था। तो विलियम हॉकिंस को दिया था, विलियम हॉकिंस। तो विलियम हॉकिंस परमिशन मांगने आया था, जहांगीर परमिशन दिया था। तो सबसे पहला स्थापित हुआ था सूरत में, सूरत। अगला क्वेश्चन है, पहला सहायक संधि कौन सी थी? सबसे पहली सहायक संधि वो कौन सी थी? तो ये थी निजाम की संधि, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, निजाम। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? पुरंदर दास को, पुरंदर दास, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन है जो पिछले एग्जाम्स में, पिछले रेलवे एग्जाम्स में पूछे गए हैं।
पुरंदरदास। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? तो उस समय शासनकाल था चंद्रगुप्त द्वितीय का। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ विल्डर के नाम से पुकारा जाता है? पुकारा जाता है शाहजहाँ को। क्यों पुकारा जाता है? क्योंकि इसके शासनकाल में बहुत सारी इमारत है जो बना था, जैसे ताजमहल हो गया, रेड फोर्ट हो गया। रेड फोर्ट नहीं, रेड फोर्ट तो बहुत पहले ही बना था, ताजमहल बना था, ठीक है। तो इसलिए इसको बोला जाता है प्रिंस ऑफ विल्डर्स। अगला क्वेश्चन, सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे? सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह इसका सही हो जाएगा। और पहले गुरु कौन थे? पहले गुरु थे गुरु नानक देव। गुरु नानक देव। और पांचवें गुरु थे गुरु अर्जन देव। गुरु अर्जन देव। और नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर। नौवें गुरु थे गुरु अर्जन देव, पांचवें गुरु थे, और गुरु गोविंद सिंह पहले अंतिम लास्ट गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, और पहले गुरु थे गुरु नानक देव, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ से आरंभ हुआ था? कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? तो कुचिपुड़ी नृत्य आरंभ हुआ था आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश। और अभी आंध्र प्रदेश का कैपिटल है अमरावती। अमरावती। अगला क्वेश्चन, चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? किया गया था महायान संप्रदाय। इसका ऑप्शन नंबर 20 से हो जाएगा, अब महायान संप्रदाय। ताजमहल का डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? ताजमहल का जो डिजाइन किया था वो वास्तुकार का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उस्ताद ईसा। उस्ताद ईसा, ऑप्शन नंबर 20 से हो जाएगा, उस्ताद ईसा इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है कल्कि को। कल्कि, इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कल्कि। अगला क्वेश्चन है, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंचमहल। पंचमहल है जो कि फतेहपुर सीकरी में है। पंचमहल कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में। अगला क्वेश्चन, कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? तो राजा था चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय। अगला क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने यह स्थापना की थी आर्य समाज की। आर्य समाज। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे इबादत खाना बनाया है? निम्नलिखित में कौन इबादत खाना है जो कौन बनाया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अकबर। अकबर ने बनाया है इबादत खाना को। अगला क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला शासक थी रजिया बेगम। ऑप्शन नंबर 20 सही हो जाएगा, रजिया बेगम। अगला क्वेश्चन, और ये लास्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान है जो कि कहाँ का शासक था? ये शासक था मैसूर का। मैसूर। अभी करंट में मैसूर कहाँ है? वर्तमान में मैसूर है कर्नाटका में। कर्नाटका का कैपिटल है बेंगलोर, ठीक है। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चन जो कि सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इसी में से कुछ एग्जाम्स में कुछ साल पूछे गए हैं और कुछ है जो इस साल पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको सारा क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।